ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਕਥਨ ਹੈ ਬਾਬਾ ਹੋਰ ਖਾਣਾ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਆਰ ਜਿੱਦ ਖਾਦੇ ਤਨ ਪੀੜੀ ਹੈ ਮਨਵੇਂ ਚੱਲੇ ਵਿਕਾਰ ਖਾਣਾ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਖਾਣਾ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਭੋਜਨ ਦੀ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਭੋਜਨ ਹੈ ਅਸਥੂਲ ਅਸਥੂਲ ਭੋਜਨ ਆਪ ਜੀ ਭੋਜਨ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਇਹ ਅੰਨ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਦਾਲ ਸਬਜ਼ੀ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਇਹਦਾ ਕਿਹਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਤਿੰਨ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖਾਣਾ ਵੰਡਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਿੰਨ ਹਿੱਸੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਭੋਜਨ ਦੇ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮਲ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬਿਸ਼ਟਾ ਇਹ ਬਿਸ਼ਟਾ ਹੈ ਮੁੱਖ ਦੁਆਰਾ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਸਦਾ ਖਾਣੇ ਦਾ ਪੱਤਣ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਬਿਸ਼ਟਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਮਾਸ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਵੀ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਅੰਨ ਦੇ ਅੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਭੋਜਨ ਖਾਂਦੇ ਹਨ ਇਹ ਠੋਸ ਵਸਤੂਆਂ ਖਾਂਦੇ ਹਨ ਘਿਓ ਪਾ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਇਸਦੇ ਕਾਰਨ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੋ ਲੋਕ ਤਰਲ ਵਸਤੂਆਂ ਮਹਿਨੇ ਪਾਣੀ ਤਰਲ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਔਰ ਸੈਰ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਮੈਨੇ ਤਲ ਪਦਾਰਥ ਦਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਿਸ਼ਾਬ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਆਵੇਗਾ ਦੂਸਰਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਰਾਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਵਾਯੂ ਦਾ ਰੋਗ ਹੈ ਅਗਰ ਪਿਸ਼ਾਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਵੇਗਾ ਪੇਟ ਦੀ ਗੈਸ ਵਾਯੂ ਦਾ ਰੋਗ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ ਤਲ ਪਦਾਰਥ ਅਤੇ ਸੈਰ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਰੋਗਾਂ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਬਚ ਜਾਵੇਗਾ ਭੋਜਨ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਿੰਨ ਹਿੱਸੇ ਇਹਦੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਪਾਣੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਆਪ ਜੀ ਪੀਂਦੇ ਹੋ ਪਾਣੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਪਾਣੀ ਤਿੰਨ ਹਿੱਸਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਦਾ ਕਿਹਾ ਹੈ ਪਿਸ਼ਾਬ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਖੂਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੀਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਅਤਿ ਸੂਖਮ ਹੈ ਮਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੈਸਾ ਖਾਈਏ ਅੰਨ ਵੈਸਾ ਹੋਵੇ ਮਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੰਨ ਜਿਹੜਾ ਪਕਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਚੰਗੇ ਭਾਵ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪ੍ਰਮਾਣ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਟਾਈਮ ਘੱਟ ਹੈ ਪ੍ਰਮਾਣ ਐਸੇ ਹਨ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਮਾਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਾਂਗੇ ਸਾਨੂੰ ਸੋਝੀ ਆਵੇਗੀ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆਨ ਹੋਵੇਗਾ ਮੈਂ ਪ੍ਰਮਾਣ ਵੀ ਦੇਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਕਿ ਜਨਾ ਬਾਈ ਨਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਨਾ ਬਾਈ ਅਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਹੁਣ ਇਹ ਸਮਾਂ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਪਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਥਾਪੀਆਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਵਿੱਚ ਕੰਡੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਗ੍ਰੰਥ ਪੜ੍ਹੋ ਵੀ ਕੰਡਿਆਂ ਦੀ ਅੱਗ ਦੇਣੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਦੂਸਰੇ ਕੰਡੇ ਨਾਲ ਲੈ ਲਵੋ ਕੰਡੇ ਮੈਨੇ ਪਾਥੀਆਂ ਇਸ ਨੂੰ ਥਾਪੀਆਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਪਾਥੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਥਾਪੀਆਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਘਰਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਪਾਥੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਈਆਂ ਪੱਥਿਆ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ ਉੱਥੇ ਜਨਾ ਬਾਈ ਵੀ ਪਾਥੀਆਂ ਪੱਥਦੀ ਹੈ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਘਟਨਾ ਘਟਦੀ ਹੈ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਘਟਨਾ ਘਟਦੀ ਹੈ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਸੰਤ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਮਿਲਾਪ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜਨਾ ਬਾਈ ਬਾਬਤ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਚਲੋ ਭਾਈ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਵੀ ਭਜਨ ਕਰਦੀ ਹੈ ਲੜਕੀ ਵੀ ਭਜਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਚੱਲ ਪਏ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ
अगे पिंड दे नज़दीक ही प्रवेश होण लगे तां लड़कियां क्या लड़ रहियां हन आपस में, की लड़ाई हो रही है। जना बाई कहन लगे मेरियां थापियां तुसी उठा लिया, वो कहन लगे मेरी थापियां तुसी उठाइयां हन, ते ए रौला पै रहा है। कहन लगे भी आपां बाबा जी तो निरना कला करा लेंदे हाँ। खैर कबीर साहब जी कह लगे बई दसो ए बीबीओ दसो की गल है। कह लगे आ गल है, तो जनाबाई नू पुछया, कह लगे मेरी मैनू मेरी पाथियां की पहचान है। उन्होंने पुछया, कह लगे ये साड़ियां पाथियां हैं, जिमें साढ़े पिंड कब्जा कर लेंदे आपां किसी की चीज़ का बट नू वढ़ी जा रहे हैं, एवें वह पाथियां ते कब्जा कर लिया। जना बाई कहन लगी मेरी मैनू मेरी पाथी की पहचान है। कहन लगी की पहचान है? कहन लगी बाबा जी मैं पाथियां बनाईया हन राम नाम जपदियां, इन्हां दे विचों राम नाम की आवाज़ आ रही, कन्नां नू लगा लगा के एक पासे अपनियां पाथियां रखी जा रही है, जिहड़ियां पाथियां दे विचों दुनियावी गल्लां जां गल्लां दे गालां दी आवाज़ आ रही है तां उह एक पासे रखी जा रही है। कबीर साहब जी ने भी देखिया, आहा ऐसी भगती होनी चाहिए साडे जीवन च है, नहीं साडे जीवन च नहीं होवेगी। यही तो पता नहीं की आवागमन गल्लां करी जा रहे, ते क्योंकि बीमारी का पता नहीं कदों बीमारी लग जाए, ये शरीर का पता नहीं। जिन्ने डंगर हैं पशु हैं वो प्रकृति की सीमा दे विच हैं, पर मनुख ये सीमा तो लंघ के असीम तक पहुँच सकता है, कि पशु काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, हंकार आदि के वशीभूत है। गालां की आवाज़ आ रही है। कबीर साहब जी धन हो गए भी ऐसी भगती पाथियों विचों आवाज़ आ रही है। मैंने कहण दा मतलब यह है भोजन तैयार करना है, वाहगुरु राम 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 करदे बनावांगे तां सो क्यों मनो विसारीए जाके जी, प्राण तिसमन सब अपवित्र है, जेता पहनण खाण गुरबाणी दा कतने, सो क्यों मनो विसारीए। ए प्राणी उहनू क्यों विसार रहा है, जाके जी प्राण जो साक्षी है, साडे शरीर का आधार है, जिस की कृपा दे नाल आप तुर रहे, जिस की कृपा दे नाल प्राण साडे चल रहे है, उन्हों भुल चुके हाँ, सो क्यों मनो विसारीए जाके जी प्राण तिसमन सब अपवित्र है। अगर भगवान नूं भुल गए तां तुहाडे जिहड़े महल हन, वड्डियां वड्डियां गड्डियां हन, चंगे वस्त्र हन, चंगे गहने हन, तां इह अपवित्र हन। कोठी पाउणी माड़ी नहीं है, गड्डी लैनी माड़ी नहीं, वस्त्र पाउणे माड़े नहीं हन, पर माड़ा क्या है? भगवान नूं भुल जाना, सो क्यों मनो विसारीए जाके जी प्राण तिसमन सब अपवित्र है, जेता पहनण खाण सब ही अपवित्र है। कूड़ राजा कूड़ परजा कूड़ सब संसार, ये जग सच्चे की है, कोटड़ी सच्चे का विच वास, इहदे विच निवास भी है, इहदे विच निवास भी है सच्चे दा, ओ वसदा भी है। खैर कथन किया गया है भोजन तीन हिस्सों विच वंडिया जाता है, जैसा खाइए अन्न वैसा होवे मन, राम राम जपदे भोजन तैयार करांगे खावांगे। 12 साल तुसी बोलो ना भोजन करते करते, तुहाडा मन बिल्कुल शांत हो जाएगा। अभी तो बोली जा रहे हैं, पता नहीं की गल है, नाले उन्हें खाई भी जाना है भूली भी जाना, पर थोड़ा जिहा क्या है संजम रखना चाहिए। जब जब तब संजम धर्म ना कमाया, संजम इन्हें काबू करना, खाण ते काबू, बोलण ते काबू, जप तप, मैं जप दे तप दे अर्थ भी करने सन पर समा घट है। जप तप संजम धर्म ना कमाया, सेवा साधना जाणिया हररा है, मैंने कमाई नहीं कमाई कीती नहीं, बाबा होर खाना खुशी खुवार। पानी पीते तीन हिस्सों में चलिया जाता,
तेज तत्व है। तेज तत्व है एक हिस्से दे विच क्या बन जाता है, हड्डियां बन जाती हैं। एक हिस्से दे विच क्या है, मजागत धातु बन जाती है। एक हिस्से दे विच क्या है, बुद्धि बन जाती है। ये खाने जितने पदार्थ हैं क्या है, ये साढ़े उपर असर बनते हैं, साढ़े अंग बनते हैं। बाबा होर खाना खुशी खुआर, मूँह ना खाण ना नहीं, असी नेतना ना भी खाते हैं। कबीर साहब जी कथन करते हैं, हे भगवान मैनू आप जी ने दो लोचन नेत्र दिते हैं, मैं इहदे नाल भगवान के दर्शन कर। तुसी की देख रहे हो, तुसी देखते हो कि ये व्यक्ति ठग है, ये व्यक्ति चोर है, ये व्यक्ति पखंडी है। मैंने पखंडी है, चोर है, नीच है, चंचल है, कुसंगी है, करैक्टरहीन है। देखो हाल चाल पुछ भी, तेरा हाल चाल की है, हाल चाल, हाल मैंने तेरी स्थिति क्या है, तेरी तेरे हालात क्या है, चाल ते हाल ठीक करना चाहते हो तो चाल ठीक कर लो। चाल मैंने करैक्टर, जे करैक्टर साडा आचरण ठीक है तो हाल ठीक है। हाल अते चाल गुरबाणी पढ़ते हैं, गुरबाणी अंदर गुरु नानक देव महाराज जी का कथन है, गली असी चंगियां आचारी बुरियां हाँ। गलां च बड़े चंगियां, साडा आचरण बड़ा अपवित्र है। ये दो नेत्रां नाल की देख रहे, की बकार साढ़े अंदर बकार, ये दो नेत्रां नाल माड़ा देखांगे तो साडा मन मैला हो जाए। कन्नां नाल कसंग दे विच बैठांगे, माड़ा सुणांगे तां कथन कीता गया है तां साडा मन बकारां दे नाल भर जाएगा। अते ये रसना है, रसना दे नाल क्या है, ये पंज ज्ञान इंद्रियां हन, पंज ही कर्म इंद्रियां हन। पंज ज्ञान इंद्रियां साडियां पवित्र हन। बाबा होर खाना खुशी खुआर, जित खाधे है तन पीड़ी है। जिस दे खाण दे नाल भोजन भी कैसा होना चाहीदा है, सुलप सुलप आहार, अल्प आहार सुलप सी निंद्रा। कथन किया गया है अल्प आहार सादा आहार। मैंने कथन ग्रंथकार ने कथन किया गया है, अगर असी खाना खावांगे, शुद्ध खाना खावांगे तो साडा भजन ज़्यादा बनेगा। ते रासी भोजन है, सात्विक भोजन है, तामसी भोजन है। जे तड़के ज़्यादा लगा के असी भोजन तैयार करते हैं तो समझ लो मांस खा लिया, मांस ये बराबर है। कथन किया गया है बाबा होर खाना खुशी खुआर, जित खाद है तन, जित खाद है तन पीड़ी है, मन में चले बेकार। फिर मन दे विच शरीर नू रोग लग जाणगे ते मन साडा हो जाएगा विकारी। इन्हां बकारां तो मुक्त किवें हो सकते हाँ,